सिटी होम न्यूज़। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਅੱਜ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ, ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਹੈ। ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ ਸੈਂਟ ਮੈਰੀ ਕੈਥੋਲਿਕ ਚਰਚ ਜਲੰਧਰ ਬਾਈਪਾਸ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਮਸੀਹ ਹੈ ਜੀ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਤੇ? ਮੈਂ ਤੇ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਨ ਭੈਣ ਭਰਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਭ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਜੋ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਏ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਾਨਵਤਾ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਲੈ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਜ ਪਵਿੱਤਰ ਜਨਮ ਦਿਨ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਸਮੁੱਚੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਇਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੁਸ਼ੀਲ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ੁਭ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪੂਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਕਲੀਸੀਆ ਸਾਰੀ ਦੇਖ ਰਹੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਵਧਾਈਆਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਖਾਸ ਇਸ ਸ਼ੁਭ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮਸਲਾ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਨਿਭਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਇਹ ਸਿਰਫ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਅਤੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ੁਭ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹ ਇੰਨੀ ਠੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਜਾ ਸਕਣ, ਆਪਣੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਸਕਣ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਦੇਖ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਵਿਕਟਰ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਦਿਹਾੜੇ? ਅੱਜ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਦਿਹਾੜੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਨੂੰ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੁਕਤੀਦਾਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਦਿਹਾੜੇ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਪੂਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕਾਇਮ ਰਹੇ, ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨੋਰਮਲਸੀ ਆਵੇ ਅਤੇ ਜੋ ਵੀ ਆਪਣਾ ਧਰਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਹੱਲ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਂਤੀਮਈ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਹਿ ਸਕੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਤਾਂ ਔਰ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ? ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਇੱਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਉਹ ਬਣੀ ਰਹੇ, ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਹੋ ਕੇ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਮਿਟਾ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੇ ਰਹਿਣ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਾਂਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਾਇਮ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਮ। ਕੀ ਨਾਮ? ਸਿਲਵੀਆ ਸੰਧੂ। ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਵਿਮੈਨਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਬਾਕੀ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਤੇ? ਮੈਮ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਮਤਲਬ ਵੁਮੈਨਸ ਜਿੰਨੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਸਮਾਜ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਦਾਂ ਮਤਲਬ ਵੁਮੈਨਸ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ। ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਧਰਨੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ? ਮੈਮ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਮਸਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੈਗਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਇੰਨੀ ਠੰਡ 'ਚ ਸਭ ਕਿਸਾਨ ਭਾਈ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀਆਂ 'ਚ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਚਲੇ ਜਾਣ ਔਰ ਜੋ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ ਆਹੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੈਂਟ ਮੈਰੀਜ਼ ਦੇ ਫਾਦਰ ਪੌਲ ਰੋਇ ਜੀ ਨਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਅੱਜ ਦੇ? ਅੱਜ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਹੈ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੁਕਤੀਦਾਤਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਪਿਆਰ ਜਿਤਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਹਰ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ, ਮੌਤ ਤੋਂ, ਪਾਪ ਦੇ ਹਰ ਕੰਮਾਂ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੀ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾ ਦਿੰਦਾ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਜੋ ਸੱਚਾ ਨਿਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਨਿਆਂ ਦਿਲਾਵੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਭਰਾਵਾਂ ਜੋ ਲੜਾਈ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਆਂ ਮਿਲੇ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਮਿਲੇ ਅਤੇ ਪਿਆਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਣ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਦਿਨ ਦੇ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਵਧਾਈਆਂ ਮਿਲ ਦਿੰਦਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ।
मैं परमेश्वर का दास पास्टर सूरज महान मेन प्रचारक द चर्च ऑफ पीस एंड हीलिंग दे वल्लों सारियां नूं मैरी क्रिसमस कहना वा, वड्डे दिन दियां बहुत बहुत बधाइयां देना वा, ते ऑल ओवर वर्ल्ड नूं, अपने देश इंडिया नूं, पंजाब नूं, डिस्ट्रिक्ट नूं, सारियां नूं, जिन्ने भी समुचे वर्ल्ड दे जिहड़े लोग ने, जिन्हें ब्रदर सिस्टर भैन भरा सारियां नूं मैं वड्डे दिन दियां बधाइयां देना, मुबारकबाद देना वा। सो परमेश्वर वड्डे दिन दा मतलब मैसेज देना एक शांति, क्योंकि साडा परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह शांति दा परमेश्वर है, क्योंकि परमेश्वर दे वचन कहिंदा, बाइबल दसदी है, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई इस पर विश्वास करे वह नष्ट ना होए परंतु अनंत जीवन पाए। जो कोई इस पर विश्वास करे, मतलब परमेश्वर प्रभु यीशु संसार का परमेश्वर है, किसी एक किसी कॉमन नहीं, पूरे पूरे संसार का परमेश्वर है, सारे आ जाते हैं। सो परमेश्वर का वचन कहता वा भी तुसी आपस के प्यार दे नाल रवो, मेल मिलाप दे नाल रवो, क्योंकि परमेश्वर सानू सिखाता वा भी शांति का प्रचार करना। वो मैसेज मैं देना चाहना वा भी तुसी शांति, मतलब एक शांति दे नाल अपने जीवन में निर्वाह करो, परमेश्वर के वचन के द्वारा खुदा के कामों के विच अगे आओ, ताकि परमेश्वर तुहानू आशीष ते बरकत दो। जो तुसी परमेश्वर के घर आने हो बंदगी दे विच, ते परमेश्वर तुहानू आशीष ते बरकत दिंदा जो तुसी परमेश्वर के घर आने हो। सो खुदा का आत्मा तुहाडे जीवन च काम करे, ते मैं धन्नवाद करना चाहना वा अपने आत्मिक पिता का, अपोस्टल अंकुर नरूला जी का, जिन्हां दे द्वारा खुदा ने मेरे जीवन च काम किया, मैनू बचाया, अज मैं परमेश्वर का सुसमाचार दे रहा वा, क्योंकि उन्हां दी अधीनगी दे विच असीं चल रहे हैं, उन्हां दी अगवाई दे विच चल रहे हैं। सो परमेश्वर तुहाडे जीवन दे विच उसे अधीनगी, उसे मतलब तुसीं अधीनता दे विच चलो, खुदा दा पाक कलम कहिंदा भी अपने अगवे दे अधीन चलो। सो परमेश्वर तुहानूं ब्लैस करे। मैं एक बार फिर द चर्च ऑफ पीस एंड हीलिंग मिनिस्ट्री दे वल्लों जो कि मलकपुर दे विच आ, तुसीं आ सकदे हो, तुसीं प्रार्थना नूं अटेंड कर सकदे हो, ते चंगाई नूं लै सकदे हो। सारिआं नूं जय मसीह दी, गॉड ब्लैस यू ऑल। प्रभु तुहानूं सारिआं नूं ब्लैस करे एक बार फिर तो। सारिआं नूं सत श्री अकाल जी, मैं इंद्रजीत कौर। अज जो यीशु मसीह जी का बर्थडे आ, असीं आए हुए हाँ चर्च के गलबात करते हैं। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी। की कहना चाहोगे जी अज के दिन बारे? तुसीं अज दा क्रिसमस दा पवित्र दिहाड़े ते मैं जिला कांग्रेस कमेटी लुधियाना शहरी वालों बहुत बहुत मुबारकबाद दिना। अज मैं इत्थे पास्टर अलीशा जी दे इत्थे चर्च विखे असीं प्रेयर करने आए सीगे, और सारिया संगतां नूं बहुत बहुत मुबारकबाद दिना, और पास्टर जी ने सारिआं नूं प्रार्थना की सारिआं दे वास्ते, और मैं यही कामना करदा, प्रार्थना करदा यीशु दे चरणां च कि सारी संगतां नूं खुशहाली देन, नवां जो साल सारिआं वास्ते बहुत वधिया भागां भरिया आवे, और सारिआं नूं इस शुभ मौके की बहुत बहुत मुबारकबाद। सर, तुसीं आए हो, कुछ कहना चाहोगे जी? जरूर जी। पहला तो जी थोड़े चैनल का धन्नवाद, जिहड़ा इस वेले इन्हां दे नाल सहयोग कर रहा, इन्हां नूं लाइव कर रहा। दूसरा है जी यीशु मसीह का जन्मदिन है, बड़े श्रद्धा ते भावना नाल सारे लोग मना रहे ने, और परमात्मा मेहर करे ये सद्भावना पैदा करते हैं समाज में, और इस तरह ही समाज के लिए करते रहन, इन्हां नाल समाज नूं ये जोड़ के रखते हैं, जिहड़ी बड़ी वड्डी गल है जी। तो अज का दिन लई सारिआं नूं मुबारक जी, मेरे वल्लों भी ते साडे डिपार्टमेंट वल्लों भी, ते बाकी साडे भाई साहब ने इन्हां वल्लों भी जी। ते दूसरा जी तुहाडा चैनल इन्हां दे लई काम कर रहा, परमात्मा तुहाडे चैनल लई भी तरक्की करे, ते साडे लई तुसीं सहयोग करदे। असीं यही कहने भी जिहड़ा भी कोई फंक्शन मना रहे हां, इहदे विच सोशल डिस्टेंस का ध्यान रखण, साडे पुलिस दे विच जिहड़े भी आ तुहानूं असीं बेनतियां करदे हां, वो तुहाडे फायदे लई हुंदियां ने, इस करके उहनां दा सहयोग देण। वैसे 100% ये लोग दे रहे हैं, अगर जो कोई एक दो हैगा उन्होंने समझा के सब बंदे नूं रखन भी साडा पीसफुल माहौल बनया रहे, असी इसे तरह ही इन्हां त्यौहारां नूं मनाउंदे हुए हस खेड के अपना टाइम गुजारी। साडे नाल ने जी इस टाइम चर्च दे पास्टर, गलबात करदे हां। हाँ जी जी, की कहना चाहोगे अज दे दिन बारे तुसीं? मेरा नाम पास्टर अलीशा सुल्तान है, टेंपल ऑफ गॉड चर्च प्रभु यीशु मसीह दा जन्म दिहाड़ा मनाया गया, और हर साल की तरह असी इस नूं सैलीब्रेशन किया, पर भारी संख्या की मात्रा नहीं, बहुत ही छोटे ग्रुप में इसको सैलीब्रेट किया गया, और इस विच अरदास की गई है सुख शांति सलामती की, देश की तरक्की लिए प्रार्थना की गई है, खासकर किसानों वास्ते अरदास की गई है, और उत्थे ही ये देश दिता गया है कि भाईचारा वधे, असीं सब मिल के तरक्की वल चाहिए, देश तरक्की वल जाए, साड़ियाँ पीढ़ियाँ साड़ियाँ नस्लां बरकत पाण, और साडे खजाने साड़ी
आने वाली औलाद मिरास प्रभु बरकरार रखे ते आशीष दे विच इस दे विच आदेश दिता गया। करोना महामारी दे चलते हुए जिवें क्राउड दा भी ध्यान रखा गया, पूरे प्रकॉशनस दा ध्यान रखा गया है सारे चर्चा दे विच, और प्रभु अगे अरदास भी की गई है कि इस करोना महामारी तो बचा जा सके। मेरा नाम रीना है और आज हम सबकी छुट्टी है तो यहाँ पे हम आए हैं। आप जैसा कि देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा रश है यहाँ पे और बहुत ज़्यादा इंजॉय करने के लिए लोग आ रहे हैं, पर इसी के साथ हम देख सकते हैं कि पैंडेमिक जो है अपने पीक पे है और हमें बहुत ज़्यादा प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी तो प्लीज़ मास्क पहनिए और सैनिटाइज करते रहिए और जितना हो सके सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए, क्योंकि खुशियों पे तो कोई ब्रेक नहीं है, लेकिन हाँ हम इसे सेलिब्रेट करने के लिए प्रिकॉशंस ज़रूर ले सकते हैं। और साथ साथ अपने जो भी इसके बाद न्यू ईयर आने वाले हैं और बहुत सारे फेस्टिवल जो है इन रो आने वाले, तो उसे इंजॉय करना चाहते हैं और अगर फ्यूचर में भी करेंगे तो प्लीज़ प्रिकॉशंस को ज़रूर लें। क्रिसमस को लेकर मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, दिवाली के बाद अब क्रिसमस आए हैं और ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा रौनक है सड़कों पे, देख सकते हैं अभी मॉल्स बहुत ज़्यादा सजे हैं। तो छुट्टी है, अच्छा टाइम है फैमिली के साथ स्पेंड करने का, घूमने फिरने का, और मैं चाहती हूँ कि सभी लोग इस दिन बाहर आए और इसको इंजॉय करें। मेरा नेम इज नेहा चोपड़ा। आज क्रिसमस डे है और आज का डे को हर एक इंसान को इंजॉय करना चाहिए और आज क्रिसमस डे को अपने बच्चों को साथ लेकर जाना चाहिए। और आज बहुत बड़ा दिन है, आज से बड़ा दिन माना गया है, इस बात को लेकर बड़ी खुशी है। मेरा नाम हरजोत है जी। बहुत अच्छा लगता है, देखो सारे रिलीजन एक बराबर ही है ना, साढ़े कोई ऐसा फर्क नहीं किया जाता है। बाकी बहुत वधिया, देखो हर एक की अपनी अपनी भावना होंगी है। मैं जिदा कि दुबई तो आई हूँ, उत्थे हुण सारे असी एक मिक हो के रहिदा, कि मुस्लिम की ईसाई हिंदू सारे असी एक बराबर ही रहने हैं। सानू इदा तो कोई फर्क नहीं हैगा कि हाँ ये रिलीजन इदा दा उदा दा, असी हर एक तरह ना बंदे दा मनाईदा ये इंजॉय करीदा। कोरोना नू लैके भी यही है कि मैनू नहीं लगता ये कुछ है, एड्डी कोई है नहीं है। वैसे इसनू वधा चढ़ा के दसिया जा रहा है कि बस पब्लिक है अपना आए थे इंजॉय करे हर एक जगह पे। सबसे पहले तो कैलवरी चर्च CNI लुधियाना की तरफ से, उसकी इंतज़ामिया कमेटी की तरफ से हम पूरे संसार को क्रिसमस की शुभकामनाएं देना चाहते हैं। और ये हम बताना चाहते हैं कि पिछले करीब करीब 9 महीने से कोरोना महामारी के सबब से हमें बहुत सारे अपने फंक्शंस जो हैं उन्हें मुलतवी करना पड़ा, कैंसिल करना पड़ा। आज की इस साल इबादत में भी हमने बहुत सारे ऐसे अपने प्रोग्राम थे जिन्हें हमने कैंसिल किया है। और आज क्रिसमस की मेन इबादत पर हम खास तौर से अपने उन किसान भाइयों के लिए जो अपने हक के लिए इस वक्त जगह जगह पर दिल्ली के बॉर्डर्स पर खड़े हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, हमारी गुजारिश है उन सभी आला अधिकारियों से, केंद्र सरकार से, कि वो उनकी जो जेन्युइन रिक्वेस्ट है उसे स्वीकार करें ताकि देश में अमन और शांति का माहौल बन सके। क्रिसमस का जो मेन संदेश भी है वो भी यही है कि पूरे संसार में जो हमारा उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह है वो शांति का राजकुमार बनकर आया था। इस क्रिसमस को दूसरा नाम जो जाना जाता है वो शांति के संदेश से जाना जाता है। हमारी परमेश्वर से भी यही प्रार्थना है कि हमारे देश में, पूरे संसार में अमन और शांति बनी रहे। और जैसा कि आपने दूसरी बात हमें कोरोना महामारी के विषय में कहा है, हमारी प्रार्थना है परमेश्वर से पूरे संसार के लिए कि इस महामारी का दौर जो है वो जल्द से जल्द ख़त्म हो सके, ताकि पूरी मानव जाति जो है फिर तरह से अपने उसी जीवन को फिर शुरुआत कर सके, ऐसी हमारी कामना है। ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਅੱਜ ਪਵਿੱਤਰ ਦਿਹਾੜਾ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਵੇਂ ਰੌਣਕਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਕਿੰਨੀ ਵਧੀਆ ਸਜਾਵਟ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ
यही कहना सी जो शांति का संदेश दे रहे ने अते किसानां लई भी प्रे कर रहे ने कि वो जल्द तो जल्द अंदोलन खत्म होए किसानां नूं उन्हां दे न्याय हक मिलन ते वो वापस अपने परिवारां दे विच जा सकन। इन्ना ही कहिंदे होए मैनूं इंद्रजीत कौर नूं दिओ इजाजत। धन्नवाद।